चलो बाय बाय बाय। क्या हुआ दीदी, बहुत खुश हो? अरे दीदी, इस बार की पार्टी हम लोग हमारे घर पे कर रहे हैं ना 31st की, तो बहुत लोग आने वाले हैं, मेरे कलीग्स, इनके घर के लोग, मेरे घर के, बहुत सारी तैयारियां करनी है। चलिए। पार्टी मतलब मेहमान, मतलब बहुत सारा काम। अच्छा दीदी, सेविंग्स क्या होता है? सेविंग्स मतलब हमारा जो इनकम है उससे हमारे फ्यूचर के लिए कुछ बचत करना। क्यों? वो सीमा दीदी है ना, वो बोल रही थी पार्टी शार्टी नहीं की होती, सेविंग्स की होती तो उनके पति अब हमारे बीच होते। क्या मतलब? मतलब वो हॉस्पिटल में है ना, लेकिन उनके इलाज के लिए सेविंग्स तो चाहिए ना दीदी। आपके पास तो होगी ना सेविंग्स? होगी बेटा, कुछ नहीं। लेकिन दीदी बिना पार्टी शार्टी में कुछ नहीं रखा है। लेकिन पार्टी क्यों कैंसिल की? अरे बीवी, ये पार्टी वार्टी में कुछ नहीं रखा है। इस साल ना हम लोग मंदिर जाएंगे, मैं भगवान से तुम्हारे लिए प्रार्थना करूंगी। ऐसे करते हैं नए साल की शुरुआत, ठीक है? क्यों शीला दीदी? चलो चलो, पैकिंग भी करना है, चलो। शीला